तो हाय फ्रेंड्स, कैसा आप सब? आई होप आप सभी अच्छे हैं। तो फ्रेंड्स आज मैं आपके लाए मल्टीफिशियंस ब्लॉक्स। ठीक है फ्रेंड्स, ये लेगो टाइप ब्लॉक्स है। ठीक है, तो फ्रेंड्स पिछले वीडियोस में मैंने टोटल 3 मॉडल्स बनाए हैं। एक ये वाली कार, ठीक है, सेकेंड ये जेसीबी एंड थर्ड वन ये वाली कार। ठीक है, तो अगर आपको इसका वीडियो देखना है तो मेरे चैनल पे मिल जाएगा। ठीक है, तो मैंने इन तीनों का वीडियो बना रखा है। तो फ्रेंड्स आज हम ये वाली ट्रक बनाएंगे। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो लेट्स स्टार्ट इट।